प्लेन को सफ़ेद रखने की सबसे बड़ी वजह गर्मी से बचाना होता है। प्लेन रनवे से लेकर आसमान तक धूप में ही रहने की वजह से उन पर सूर्य की सीधी किरणें पड़ती हैं। सफ़ेद रंग एक अच्छा रिफ्लेक्टर माना जाता है। ये सूर्य की किरणों को 99% तक रिफ्लेक्ट कर देता है, जिससे प्लेन गर्म नहीं होता। सफ़ेद रंग में किसी भी तरह का डेंट क्रैश होने पर आसानी से देखा जा सकता है। ऐसे में सफ़ेद रंग प्लेन के निरीक्षण में भी मददगार होता है। दूसरे रंग के बजाय सफ़ेद रंग का वजन कम होता है, जिससे प्लेन का वजन कम हो जाता है। सफ़ेद रंग जल्दी ख़राब नहीं होता, जिससे प्लेन को बार बार पेंट नहीं करना पड़ता है।